हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे वीडियो में। आज मेरी दुकान में कस्टमर आए हैं जिनका डेल का लैपटॉप है और उनको वो हार्ड ड्राइव से एसएसडी में कन्वर्ट करने आए हैं और उनका लैपटॉप में कीबोर्ड का एक प्रॉब्लम है। तो मैं आपको वीडियो में दिखाने वाला हूँ कैसे मैं हार्ड ड्राइव से एसएसडी में कन्वर्ट कर रहा हूँ और उनका जो कीबोर्ड में जो प्रॉब्लम है वो मैं सॉल्व करके दिखाऊँगा। अगर वो सॉल्व नहीं होगा तो वो कीबोर्ड चेंज करेंगे। तो वीडियो में बने रहिए। तो दोस्तों, यही है वो लैपटॉप। अभी जैसे इसमें आप देख सकेंगे, इसमें कस्टमर ने मुझे बोला है जो इनका ये जो कीबोर्ड है, ये कीबोर्ड काम नहीं करता है। इसलिए मैंने खोल लिया है। आपको मैं इसको खोल के अब मुझे इसको चेंज करना है। तो अभी मैं इसका कीबोर्ड चेंज करूँगा। तो चेंज करने के बाद मैं आपको चेक करके दिखाऊँगा। पहले मैं चलिए आपको मैं ओपन करके दिखाता हूँ इसमें प्रॉब्लम क्या है, वो भी बता देता हूँ मैं आपको। इस लैपटॉप में मुझे कस्टमर ने बोला है उनका हार्ड ड्राइव लगा हुआ है, तो हार्ड ड्राइव को चेंज करके एसएसडी लगाना है। तो देखिए, कोई भी लैपटॉप हो जिसमें हार्ड ड्राइव अगर है तो वो बहुत ही स्लो सा काम करेगा। तो आपका अगर आपके लैपटॉप में अगर हार्ड ड्राइव हो तो उसको आप एसएसडी में कन्वर्ट कर लीजिएगा, क्योंकि हार्ड ड्राइव बहुत ही ज़्यादा स्लो होता है। वो आपको 150 या 200 एमबीपीएस का स्पीड में चलता है। अगर आपके लैपटॉप में NVMe M.2 का सपोर्ट है तो और बढ़िया है, उसमें आपका 1500 से 2000 का एमबीपीएस का स्पीड में चलता है। लेकिन इस लैपटॉप में NVMe का सपोर्टेड नहीं है। देख रहे हैं कितना स्लो चल रहा है, क्योंकि इसमें हार्ड ड्राइव है, इसी कारण से बहुत स्लो चल रहा है। जैसे इस कीबोर्ड के अगर मैं यहाँ पर कुछ टाइप करता था तो जी ये आपका कोई भी एक बटन जो होता है वो ऑटोमेटिकली क्लिक रह जाता था। तो वो दूसरा बटन आप टाइप नहीं कर पाएंगे, वो ऑटोमेटिकली चलते रहता था। कीबोर्ड का प्रॉब्लम होता है। तो जैसे कीबोर्ड को मैंने खोला है, इसको सब मैंने खोल के रखा है। अभी आपको मैं दिखाता हूँ क्या चेंज करना पड़ेगा इसका। जैसे कि देखिए, ये कीबोर्ड मैंने इसका कीबोर्ड निकाल दिया है और मुझे चेंज करना है। चेंज करके इसको भी वापस चला कर दिखाएंगे। देखिए, ये होता है कीबोर्ड, ये इंटरनल कीबोर्ड होता है लैपटॉप का। ये कीबोर्ड मुझे चेंज करना है और इसमें दोबारा लगाना है। इसको पहले बंद कर लेता हूँ। बंद करने के बाद कीबोर्ड में साइड में रख देता हूँ। साइड में रखने के बाद ये देखिए, मैंने इसका ओपन कर दिया है। ओपन करने के बाद मैं इसमें क्या क्या चेंजेस कर रहा हूँ मैं आपको बताऊँगा। सबसे ओपन करने से पहले सबसे इम्पोर्टेंट है बैटरी खोल लेना है, ठीक है। और उसके बाद इसको आप सब स्क्रू खोलने के बाद आगे इसका आगे से भी ओपन होता है, देखिए। तो अभी आप जैसे देख सकते हो, इस लैपटॉप में आपका NVMe का सपोर्टेड नहीं है, ठीक है। NVMe स्लॉट नहीं है। ये है रैम, ये है आपका रैम। इसमें 448 GB रैम लगा हुआ है, सैमसंग का है, बहुत बढ़िया रैम है। ये हार्ड ड्राइव है, तो हमें यहाँ हटा के इसमें SSD लगाना पड़ेगा। ये हटा के हमें SSD लगाना है। और ये हार्ड ड्राइव हम ये कैसेट की जगह लगाएंगे। CD की जगह एक अलग कैबिनेट आता है, कैबिनेट डाल के हार्ड ड्राइव को यहाँ लगा देंगे और इस जगह SSD लगाएंगे। NVMe नहीं है तो इसी टाइप का SSD रहेगा और उसमें फिर फास्ट हो जाएगा, ऑपरेटिंग फास्ट हो जाएगा। तो कस्टमर ने बोला SSD लगाना है। कीबोर्ड तो प्रॉब्लम है, चेंज करना है। इसमें थोड़ा ओल्ड मॉडल है, अभी का जितना भी नया लेटेस्ट मॉडल है उसमें सब में NVMe SSD आता है, जो कि बहुत ही अच्छा होता है। देखिए, बस यही है और कुछ नहीं होता है। ये कैसेट का जगह है, ये मैंने कैसेट निकाल दिया है। अभी यहाँ पर मुझे हार्ड ड्राइव लगाना है बोल के मैंने हटा दिया इसे। तो कस्टमर के सामने वो लगाएंगे हम, उस समय मैं आपको दिखाऊंगा वीडियो में। तो दोस्तों, यही है वो लैपटॉप। अभी आप देखिए, मैं इसका क्लोनिंग कर रहा हूँ। जो हार्ड ड्राइव का था वो डाटा अब SSD में, SATA SSD में ट्रांसफ़र कर रहे हैं, क्लोनिंग कर रहे हैं। क्लोनिंग करना ज़रूरी है। जो ओरिजिनल विंडोज़ है वो आपका SATA SSD में आ जाएगा। उसके बाद सिस्टम ओपन करके मैं आपको दिखाऊंगा। हेलो फ्रेंड्स, तो ये रहा लैपटॉप। इसमें SSD और हार्ड ड्राइव दोनों इंस्टॉल कर दिया गया है। अभी देखिए, जैसे मैं आप डिस्क मैनेजमेंट में दिखाता हूँ आपको। 256 GB का आपका SSD डाला गया है। SSD डालने के बाद
इसका जो स्पीड है बहुत अच्छा हो गया है लैपटॉप का, बहुत जल्दी जल्दी फास्ट काम कर रहा है। और इसमें जो हमने कीबोर्ड डाला है वो भी अच्छा लग रहा है, मतलब पूरा बटन एकदम क्लियरली अच्छे से काम कर रहे हैं। तो अभी ये लैपटॉप एकदम कंप्लीट हो चुका है, अब इसको हम कस्टमर को हैंड ओवर कर देंगे। और अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।